हेलो गाइस, राधे राधे, सत श्री अकाल, जय हिंद दोस्तों। आप कैसे हैं? आई होप आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जहाँ भी होंगे बहुत अच्छे होंगे। जहाँ भी रहिए अपना ख्याल रखें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताएंगे कफ सिरप के बारे में, जो कि इस हेल्दी सीजन में कफ की प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे कि खांसी, जुकाम, ये सब प्रॉब्लम हो जाती है। तो उसके लिए हम सिरप बताएंगे ड्राई कफ के बारे में। तो ड्राई कफ सिरप आप देख सकते हैं, ये है क्लिस्टिन डीएक्स के नाम से, जिसमें क्लोरोफेनामिन, मिलेट एंड डेक्सामेथार्पेन। तो ये ले सकते हैं आप। तो दोस्तों, ये कफ सिरप आप देख सकते हैं डेक्सामेथार्पेन के साथ में है। ये डीएक्स सिरप होता है और ये ड्राई कफ के लिए होता है एंटी एलर्जिक, एंटी टसिव और हार्ड ड्राई कफ। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, ये फार्मूला आप देख सकते हैं। तो इस कफ सिरप को 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml शाम, यानी 3 टाइम लीजिए। और सिरप पीने के बाद कम से कम 30 मिनट पानी नहीं पीना है। और साथ ही साथ कुछ परहेज भी ज़रूरी है, जैसे कि चावल नहीं खाना है और ठंडी चीज़ें नहीं खानी है, तेल वाली चीज़ें नहीं खानी है। तो ये सब परहेज करके जल्द ही आपको राहत मिल जाएगी। और साथ ही साथ सिरप को 10-10 ml 3 टाइम लेना है। और ये कोई ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं पड़ता है। ये 114 रुपये इसकी MRP है। बाकी अदर कंपनी का भी मार्केट में उपलब्ध रहता है, 80 से 90 रुपये के मिल जाएंगे। और कम ज़्यादा डिफरेंट कंपनी के डिफरेंट रेट में मिल जाएंगे। तो दोस्तों, आप ऐसे सिरप ले के खांसी में राहत पा सकते हैं। तो दोस्तों, जानकारी हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और हमारे पेज में नए हो तो पेज को सब्सक्राइब करें। और वीडियो में आपको कैसा क्या लग रहा है, अच्छा लग रहा है या ख़राब लग रहा है, तो उस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।